गड़ करके चल रहा था, गड़ नहीं दिख रहा है। अच्छा, कहाँ चल नहीं चल रहा है, सीधा आपको पता है गाड़ी खराब है या आपका रिमोट खराब है? कौन क्या क्या चीज़ आपका खराब है, सो आपको पता है? ना, गाड़ी खराब है। अब दिखा हमको खराब चीज, ये हिल रहा है। नहीं नहीं, ये नहीं है, ये तेरा मोड़ के तब बंद हो रहा चलता। तुमको क्या बड़ा होके क्या बनना है, डॉक्टर या इंजीनियर? गाड़ी ठीक करने वाला। गाड़ी ठीक करने वाला इंजीनियर बनता है। क्या बनना? मैकेनिक बनेगा उस्ताद। क्या बनेंगे? मैकेनिक। मतलब तुमको इंजीनियर नहीं बनना है, मैकेनिक ही बनना है? क्या क्या बनना है तुमको? टूट जाएगा वायर बेटू। सुनिए ना, एक आइडिया दे हम आपको। आप पापा का गाड़ी ऐसे खोल के ठीक करिएगा, एक दिन, ठीक है? अच्छे से खोल के आप पूरा ठीक करिएगा। तो ये स्क्रू ड्राइवर टूट जाएगा। स्क्रू ड्राइवर नहीं टूटेगा, आप अच्छे से खोलेंगे। ठीक। चलने लगा? वाह, ये तो सही में ठीक हो गया। आपके ठीक